हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज का हमारा टॉपिक है बेस्ट हर्बल कफ सिरप फॉर वेट कफ एंड ड्राई कफ। आज हम बात करेंगे कुछ आयुर्वेदिक कफ सिरप की जो सूखी खांसी में भी और गीली खांसी में भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कफ के क्या कॉजेज़ है। जनरली जो मोस्ट कॉमन कॉजेज़ है कफ के वो है बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, COPD, एस्थमा और निमोनिया वगैरह। सबसे पहले बात करते हैं कि आयुर्वेदिक कफ सिरप किस तरह से काम करते हैं। आयुर्वेदिक कफ सिरप प्रोडक्टिव कफ यानी कि गीली खांसी और सूखी खांसी दोनों को भी ठीक करने में हेल्पफुल होते हैं। इनमें म्यूकोलाइटिक और एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज़ होता है, यानी कि ये कफ को पतला करके उसको बाहर निकालने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। दूसरा, ये ब्रोंकाई के इरिटेशन को कम करता है और ब्रोंकोस्पाज्म को भी कम करते हैं। तो इसके जो की इंग्रेडिएंट होते हैं उसमें है यष्टि मधु, कंटकारी, त्रिकटु चूर्ण, अडुलसा, हनी और तुलसी। हनी और तुलसी के अंदर एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होता है और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होता है जो वायरल इन्फेक्शन को और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। दूसरा, इनमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होता है। तीसरा, एंटी इन्फ्लामेटरी, अगर ब्रोंकाई के अंदर कहीं पर इन्फ्लामेशन हो गया है तो उसको भी ये कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। तीसरा, यष्टि मधु इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, इसका एंटी एस्थमेटिक प्रॉपर्टी होता है। और तीसरा, ये एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ है, यानी कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को भी ठीक करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। इसके बाद में नेक्स्ट है अडुलसा। ये एक हाईली इफ़ेक्टिव नेचुरल मेडिसिन है जो रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन को कम करता है। कंटकारी, जो म्यूकस लंग्स के अंदर एक्यूमुलेटेड हो गया है, यानी कि बहुत ज़्यादा जमा हो गया है, उसको बाहर निकालने में कंटकारी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। नेक्स्ट है त्रिकटु चूर्ण, जो इम्यूनिटी को बूस्ट करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अब बात करते हैं कुछ ब्रांड्स की, जिसमें है सबसे पहले कॉफलेट सिरप जो हिमालय कंपनी का है। दूसरा है ज़ील जो वासु फार्मा का है। तीसरा है कोफॉल सिरप, ये चरक फार्मा का है। ये तीनों भी ब्रांड प्रोडक्टिव कफ यानी कि गीली खांसी और ड्राई कफ दोनों में भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इसके बाद अगर कोई पेशेंट को क्रॉनिक कफ है यानी कि बहुत ज़्यादा पुरानी खांसी है, ऐसे कंडीशन में आप कनकासो या वासावले ये दोनों भी कफ सिरप यूज़ कर सकते हैं, जो क्रॉनिक कफ में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। नेक्स्ट कफ सिरप है वो है विश्वास सुधारना, जो एस्थमेटिक ब्रोंकाइटिस के पेशेंट के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। यह मारुति फार्मा का आता है। साथ ही ये रेनाइटिस, एलर्जिक रेनाइटिस के पेशेंट के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अब बात करते हैं इनके डोज की। 5 से 10 ml दिन में 2 से 3 मरतबा ले सकते हैं। साथ ही कुछ बातों का हमेशा ख्याल रखें जब भी आयुर्वेदिक कफ सिरप को यूज़ करें। यूज़ करने से पहले बॉटल को अच्छी तरह से हिला लें। दूसरा, खाने के बाद में ही दवाई को ले, और जब भी दवाई ले उसके तुरंत बाद में पानी का सेवन बिल्कुल भी ना करें। तो ये थी कुछ आयुर्वेदिक कफ सिरप जो प्रोडक्टिव कफ में भी और ड्राई कफ में भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको कमेंट्स में लिखकर ज़रूर भेजें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।